तो दोस्तों आज दिखाएंगे आपको सेकंड एसी का डिब्बा, जिसमें कुछ इस प्रकार रहता है। यह है अपर सीट, जिसमें आपको एक अपर मिलेगी, एक लोअर सीट मिलेगी। इससे जस्ट बगल में भी वही अपर और लोअर, और इस साइड अपर और लोअर, ये सही मिलेगा। साफ सुथरा मिलेगा यहाँ आपको डिब्बा, तो आप साफ सुथरा डिब्बा मिलेगा। और आपको सेकंड एसी में शीशा मिलेगा, और मिलेंगे आपको चार्जिंग 2 पॉइंट यहाँ पे, 2 पॉइंट इसमें, और नीचे भी मिलेगा एसी का।